अरे, ये नीला जानवर कौन है? सब इससे डर क्यों रहे हैं? हरे जंगल में एक चालाक सियार नीलू अकेला धीरे घूम रहा था। उसके पेट में भूख के चूहे दौड़ रहे थे, इसलिए वो खाना ढूंढता रहा। दूर से उसे गांव की खुशबू आई तो वो रास्ता पकड़कर चल पड़ा। गांव के पास कुत्ते भौंकने लगे और नीलू घबराकर तुरंत भागा। भागते भागते वो छुपने को एक रंगरेज के घर के पीछे जा पहुंचा। वहीं एक बड़ा मटका था जिसमें गाढ़ा नीला रंग पूरा भरा था। नीलू फिसला और मटके के अंदर धप से गिरकर पूरा भीग गया। उसने बाहर निकलकर झाड़ियां ओढ़ी और वो वहीं अकेला रात भर कांपता रहा। सुबह सूरज निकला तो नीलू ने पहली बार अपनी चमकती नीली देह देखी। वो हैरान होकर बोला, अब तो मैं बिल्कुल अलग दिखता हूँ, सचमुच। नीलू ने सोचा, अगर सब डरे तो मैं राजा बन सकता हूँ। वो जंगल की ओर लौटा और पेड़ों के बीच शान से चलने लगा। पहले हिरन ने उसे देखा और डरकर तुरंत झाड़ियों में छिप गया। फिर बंदरों ने नीला सियार देखा और सब पेड़ों पर चढ़ गए। नीलू ने मीठी आवाज में कहा, डर मत, मैं तुम्हारा नया दोस्त हूँ। पर जानवर फुसफुसाए, इतना नीला जीव हमने इस जंगल में कभी नहीं देखा। नीलू बोला, देवताओं ने मुझे भेजा है, अब मैं जंगल का राजा हूँ। हाथी ने धीरे से पूछा, राजा हो तो हमें क्या देना चाहते हो? नीलू मुस्कुराया और बोला, मैं सबको शांति और बराबर खाना दूंगा रोज। जानवरों को बात अच्छी लगी, इसलिए सबने उसे झुककर सलाम किया तुरंत। नीलू ने 2 भेड़ियों को अपना पहरेदार बनाया और उन्हें खास नाम दिए। वो रोज मंच पर बैठता और कहता, कोई झगड़ा नहीं करेगा यहाँ। कुछ दिन तक सच में जंगल शांत रहा और सब खुश दिखाई दिए। पर नीलू भीतर से डरता था कि मेरा सच कभी पकड़ा जाएगा। एक शाम तेज बारिश हुई तो नीले रंग की परत धीरे उतरने लगी। नीलू ने जल्दी से कीचड़ लगाया ताकि कोई धब्बे कभी न देखे। उसी रात दूर पहाड़ी से सियारों की टोली की आवाजें आने लगीं। आवाज सुनते ही नीलू का दिल उछल पड़ा और आंखें चमक गईं। उसने सोचा, मैं भी हूँ करूं, लेकिन सब मुझे राजा माने हमेशा। फिर भी वो खुद को रोक न सका और जोर से हुआ बोला। जैसे ही उसकी असली आवाज निकली, सब जानवर चौंक कर उसे देखने लगे। भेड़ियों ने कहा, राजा की आवाज तो ऐसी नहीं, ये तो सियार है। बारिश से रंग भी बह चुका था, इसलिए उसकी पीली धारियां दिखने लगी। हाथी ने दुख से कहा, नीलू, तुमने हमसे झूठ बोलकर हमें डराया। शेर गरजा, जो राजा बनकर धोखा दे उसे जंगल में जगह नहीं मिलेगी। डरे हुए नीलू ने माफी मांगी, मगर जानवरों का भरोसा टूट चुका था। सबने उसे घेर लिया और वो दौड़कर झाड़ियों के पीछे छिप गया। नीलू भागते हुए फिसला तो उसके शरीर से आखिरी नीला रंग भी हट गया। अब वो फिर साधारण सियार था और उसे अपनी चालाकी पर शर्म आई। वो अकेला नदी किनारे बैठा वहीं और चुपचाप अपनी गलती सोचने लगा। उसे याद आया, सच बोलता तो शायद सब मुझे दोस्त ही मानते। अगली सुबह वो हिरन के पास गया और बोला, मैं नीलू सियार हूँ। हिरन ने कहा, दोस्ती झूठ पर नहीं टिकती, पर माफी से शुरुआत होती है। अगर कहानी अच्छी लगी तो बच्चों तुम्हें से एक बार पसंद कर देना। नीलू ने तय किया, अब वो सच्चाई बोलेगा और मेहनत सिखाना पाएगा। कहानी की सीख है, झूठ ज्यादा दिन नहीं चलता, सूझबूझ साथ रखो।